अरे मम्मी मम्मी ये बॉक्स कितना भारी है, इस बॉक्स के अंदर क्या है? अरे बेटा, इस बॉक्स के अंदर तुम दोनों भाइयों के लिए एक सुपर बाइक है। अरे वाह मम्मी, सुपर बाइक। मम्मी अब जल्दी इस बॉक्स से ये बाइक बाहर निकालो ना, हमें ये बाइक चलानी है। हाँ बेटा, तुम भी मेरी मदद करो इस बॉक्स से ये बाइक बाहर निकालने की। हाँ मम्मी। अरे मम्मी अब जल्दी इस बाइक का हैंडल लगाओ ना। हाँ बेटा, ये लो तुम्हारे सुपर बाइक का हैंडल लगा दिया, अब तुम इसे चलाओ। अरे वाह, ये सुपर बाइक चलाने में तो बहुत ही मजा आ रहा है।